गाइस आज हम आए हैं ऋषिकेश घूमने के लिए और अभी आपको पूरा ऋषिकेश का पहाड़ों के बीच में फुल नज़ारा दिखाने वाले हैं आपको। ये देखिए, कितना सुंदर व्यू है। देखिए आप, सब लोग अपने अपनी मस्ती में मस्त हैं। देखो कितना मस्त हो रहे सब। ये देखो, ये देखिए गाइस, ये देखिए, ये देखिए, वाह, अमेजिंग व्यू यार, रियली वेरी नाइस, वेरी नाइस। चलो अब हम भी जाते हैं अंदर, लेट्स गो। इस सब हम लोग राइडिंग के लिए तैयार हैं और अभी अंदर जाने वाले हैं, लेट्स गो। गाइस अब हम लोग रेडी है, एकदम तैयार हैं।